ये भाई पीजन और पैरोट एक साथ एक ही पिंजरे के ऊपर। ए बिट्टू, इसको मैं नज़दीक लेके जाता हूँ बच्चे को, देखता हूँ इसका क्या रिएक्शन होता है। लड़ता है, चुप होता है, क्या करता है, भागता है। ये रिएक्शन दिखा रहा है, चेक कर रहा है क्या चीज़ आई है सामने। थोड़ा सा और नज़दीक लेके जाता हूँ, देख लेते हैं। ओह ओह, ये भागने की कोशिश में है। वो देखो, ये भागने की और ट्राई कर रहा है, और नीचे जा रहा है छोटे से बच्चे से डर के। ये हालात है भाई पैरोट के, ना समझ बच्चे से डर के भाग रहा है। ये देखो, ओ ऊपर आ जा, ऊपर। भाग गया, बड़ी दूर भाग गया। ये एक ही जगह पे बेचारा बैठा हुआ है, इससे पता ही नहीं है कि मेरे साथ क्या हो रहा है, वीडियो बना रहा है या नहीं बना रहा, पैरोट काटेगा या क्या करेगा, लड़ेगा। नहीं नहीं नहीं, ये अपना जगह पे आराम से बैठा हुआ है। पीजन फकीर परिंदा होता है ना, कोई डर नहीं है, बेखौफ बैठा हुआ है।